नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में आज शांति के नोबेल पुरस्कार का ऐलान होगा। इस बार 338 उम्मीदवार मैदान में हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप का नाम सबसे ज्यादा चर्चा में है। वे कई बार कह चुके हैं कि उन्हें यह पुरस्कार मिलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने भारत पाकिस्तान समेत 7 जंग रुकवाई हैं। उनके अलावा पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान, टेस्ला सीईओ एलॉन मस्क, मलेशियाई पीएम अनवर इब्राहिम और पोप फ्रांसिस का नाम भी शामिल है। विजेता को लगभग 11 करोड़ रुपए, सोने का मेडल और